उत्तराखंड में शीतकालीन चारधाम यात्रा अब श्रद्धालुओं के बीच एक प्रमुख आकर्षण का केंद्र बन गई है। 8 दिसंबर को मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने इस यात्रा के कार्यक्रम की शुरुआत की है और राज्य सरकार ने इसे सफल बनाने के लिए कई महत्वपूर्ण व्यवस्थाओं को सुनिश्चित किया। उत्तराखंड में भीषण ठंड के बावजूद श्रद्धालुओं का जोश आई है और ठंड की परवाह किए बिना लोग देखिए किस तरीके से वहां पर पहुंचे चारधाम यात्रा के लिए। और अब तक 5000 से अधिक श्रद्धालु शीतकालीन स्थलों के लिए पूजा अर्चना कर चुके हैं। यह आंकड़ा ये बताता है कि चारधाम के कपाट बंद होने के बाद भी भक्तों की संख्या में कोई कमी नहीं आई है और इस समय शीतकाल में बद्रीनाथ, केदारनाथ, गंगोत्री, यमुनोत्री के स्थलों में पूजा की जा रही है।